Hello dear children, so today I am here with you all to discuss the next lecture for work and energy. In the previous lecture we have done work, its unit and types of work. So today we are going to discuss about the kinetic energy. In this chapter we are going to study about the different forms of energy. Right? There are many forms of energy like chemical energy, wind energy, solar energy, heat energy, light energy. But in this chapter we are going to discuss about two types of energy that are called mechanical energy. One is kinetic, one is potential. So kinetic energy is the energy possessed by a body. A body due to its motion. Means कि अगर कोई body motion में है तो उसके पास जो energy होगी उसको हम बोलेंगे kinetic energy. Okay? देर इज बिकॉज काइनेटिक का मतलब ही है इस वर्ड का मोशन. तो मोशन एनर्जी, व्हेन समथिंग विल बी मोशन इट विल हैव एनर्जी दैट इज कॉल्ड काइनेटिक एनर्जी. नाउ वी विल डू द डेरिवेशन, अ वेरी शॉर्ट डेरिवेशन एंड वेरी इंपॉर्टेंट डेरिवेशन फॉर काइनेटिक एनर्जी, क्योंकि इसका मैथमेटिकल फॉर्मूला भी है, फॉर्म भी है, और जिससे हम यूज करके जिसको न्यूमेरिकल्स भी करेंगे इसमें. तो काइनेटिक एनर्जी को प्रूव करने के लिए वी हैव कंसिडर्ड अ बॉडी ऑफ मास एम which is moving with velocity v, right? So what we are doing, consider a body or object of mass m and moving with velocity v, moving with velocity v, right? As we know, work done, that is W, that is equal to F into S. This is my first equation. The work done हमने किया था force into displacement. From Newton's second law of motion, I will get the value of F. From Newton's second law, F is equal to ma. This is my second equation. Now from equation of motion. And from equation v square minus u square is equal to 2as, or s की value आ जाएगी v square minus u square upon 2. This is my third equation. Now it's very clear from equation 1, 2 and 3. I'm going to put the value of f and s in these two. Therefore, I will write from equation first, second and third. I will get work done is equal to force की जगह पे आ जाएगा mass into acceleration. V mass into acceleration की value इस force में put करेंगे. S की जो ये value है वो यहाँ put करेंगे तो क्या बन जाएगा v square minus u square upon 2a. A will be cancel out. तो यहाँ से मेरे पास बनेगा work done W is equal to m by 2 into v square minus u square, right? और अगर इसको मैं expanded form में लिखूं, W is equal to half m v square minus half m u square. This is called work energy theorem. Very important work energy theorem. कि work done can be calculated by using this formula when we have two velocities and one mass. We can calculate work. If body starts from rest, then u will be zero. Let it be the fourth equation. Therefore, equation 4, if u is zero, equation 4 becomes क्या बन जाएगी, work done is equal to half mv square. और work done and energy are same thing. So work done is equal to kinetic energy, that is half mv square. This is the mathematical form of kinetic energy, that product of mass and velocity. तो इसमें अगर हम equation 4 को दोबारा से देखें तो work done को हम मैं कैसे लिख सकता हूँ, work done is equal to, this is final kinetic energy, this is initial, because यहाँ पे final velocity है, यहाँ पे initial velocity है,
तो वर्क डन इज इक्वल टू फाइनल काइनेटिक एनर्जी माइनस इनिशियल काइनेटिक एनर्जी। और व्हाट कैन बी द डेफिनेशन, वर्क डन इज इक्वल टू चेंज इन काइनेटिक एनर्जी, दैट इज द डेफिनेशन फॉर वर्क एनर्जी थ्योरम। वर्क एनर्जी थ्योरम सेज दैट वर्क डन इज इक्वल टू चेंज इन काइनेटिक एनर्जी। किसी भी चीज के ऊपर अगर आप पुश करोगे साइकिल को पीछे से तो उसकी स्पीड इंक्रीज होगी, तो कितना वर्क डन हुआ, जितनी स्पीड इंक्रीज हुई पहले कितनी, उसको माइनस करके काइनेटिक एनर्जी कैलकुलेट कर सकते हैं, देन वी कैन फाइंड आउट द वर्क डन, राइट। तो वर्क डन इज इक्वल टू चेंज इन काइनेटिक एनर्जी, दिस इज द स्टेटमेंट फॉर दिस, वर्क डन इज इक्वल टू चेंज इन काइनेटिक एनर्जी। पॉज। ओके, नाउ आफ्टर काइनेटिक एनर्जी एंड वर्क एनर्जी थ्योरम, द सेकेंड मैकेनिकल एनर्जी इन दिस चैप्टर इज पोटेंशियल एनर्जी। सो द मीनिंग ऑफ पोटेंशियल, एज आई टोल्ड यू द मीनिंग ऑफ काइनेटिक इज मोशन, सो पोटेंशियल मीन्स पोजिशन कॉन्फिगरेशन विच इज स्टोर्ड इन साइड, राइट, दैट इज पोटेंशियल। सो पोटेंशियल एनर्जी क्या होगी, एनर्जी रिलेटेड टू इट्स पोजिशन। सो एनर्जी possessed by a body due to its position or configuration, that is known as potential energy. Very simple example of potential energy, like the toys, जो चाबी वाले toys आते हैं उनको ऐसे हम ऐसे ऐसे चाबी देते हैं, then release it. तो उसमें क्या है, व्हेन वी मूव दैट नोब, सो द एनर्जी स्टोर्ड इन द फॉर्म ऑफ पोटेंशियल एनर्जी। जब उस टॉय को आप नीचे रख देते हो तो जब वो मूव करता है तो देन इट कन्वर्टेड इनटू काइनेटिक एनर्जी। सेम वे व्हेन वी आर थ्रोइंग द एरो फ्रॉम बो, स्ट्रेचिंग इट, देन द पोटेंशियल एनर्जी स्टोर्ड, व्हेन यू रिलीज देन इट गोज, सो पोटेंशियल एनर्जी इज कन्वर्टेड इनटू काइनेटिक एनर्जी। Now, what is the formula for kinetic potential energy? As we have discussed for kinetic energy, for this we are considering this as the ground. Let the object is lying here from the ground at height h, mass is m, right? So, work done in raising the object to height h will be equal to force into distance, as we know that. But as the body is going upward, right? So h will be replaced by h. क्योंकि ऊपर जब body जाती है तो हम ये नहीं बोलते कि 10 meters distance, 10 meter height बोलते। Distance हम consider नहीं करते। Same way, from Newton's second law, F is equal to क्या होता है? mg. But A will be equal to G as motion is upwards. Therefore, F can be written as mg. So this is my first equation. This is my second equation. And S will be equal to H. This is my third equation. Again, from equation 1, 2 and 3. वर्क डन इज इक्वल टू फोर्स की जगह पे मैं पुट कर सकता हूं एम जी और एस की जगह पे आ जाएगा एच। देयरफॉर वर्क इज अ फॉर्म ऑफ एनर्जी, तो मैंने वर्क की जगह पे पोटेंशियल एनर्जी लिख दिया, तो पोटेंशियल एनर्जी इज इक्वल टू एम जी एच। तो पोटेंशियल एनर्जी दो चीजों पे डिपेंड करती है, मास एंड हाइट। जितना ज्यादा मास उतनी ज्यादा पोटेंशियल एनर्जी, जितनी ज्यादा हाइट उतनी ज्यादा पोटेंशियल एनर्जी। एक और चीज विच आई वॉन्ट टू डिस्कस, काइनेटिक एनर्जी के ऊपर अगर हम बात करें, काइनेटिक एनर्जी हमने की थी दो फैक्टर्स पर डिपेंड करती है, राइट, दैट इज फर्स्ट इज काइनेटिक एनर्जी इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू एम, मतलब जितना ज्यादा मास बढ़ता जाएगा उतनी ज्यादा काइनेटिक एनर्जी इंक्रीज होती जाएगी। सेकेंडली, काइनेटिक एनर्जी इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू वी स्क्वायर, राइट। तो अगर वेलोसिटी डबल होगी तो काइनेटिक एनर्जी स्क्वायर में बढ़ेगी, इज इट क्लियर। अगर वेलोसिटी डबल करोगे तो काइनेटिक एनर्जी 4 टाइम्स इंक्रीज होगी, अगर वेलोसिटी ट्रिपल करोगे तो काइनेटिक एनर्जी 9 टाइम्स इंक्रीज होगी। तो ये चीज को बड़े ध्यान में रखना है, यहां पे दोनों
एनर्जीज हैं आपके पास कि हम इसको कैसे लिख सकते हैं, राइट। यहीं पे हम कंपैरिजन कर देते हैं तो पोटेंशियल एनर्जी हमारी हो जाएगी एम जी एच, राइट। सो एनर्जी प्रोसेस बाय बॉडी ड्यू टू इट्स पोजिशन और कंफिगरेशन इज पोटेंशियल एनर्जी। सो दीज आर द टू मैकेनिकल एनर्जी, एंड वेन द बॉडी इज इन मोशन देन वी कैलकुलेट द टोटल एनर्जी। दैट टोटल एनर्जी इज इक्वल टू द सम ऑफ kinetic energy and potential energy. So this we are going to use in the next derivation, that is law of conservation of energy. The total energy is the sum of potential energy and kinetic energy. So I hope these two derivations are going to help you out in this chapter. So now I would like to discuss the formulas which we have done till now. First one is work done is equal to force into displacement, right? Secondly, this work done is when the body is going on a straight line, linear motion. But when the force is acting obliquely, मतलब किसी भी angle पे जो force लगती है, तो work done is equal to F S cos theta हो जाए, right? Okay. Then the third is work done is equal to change in kinetic energy, half m v square minus u square. Fourth is kinetic energy, that is equal to half m v square. एक और चीज बेटा आई वुड लाइक टू शेयर कि काइनेटिक एनर्जी और मोमेंटम के बीच में रिलेशन क्या है, हाफ एम बी स्क्वायर। नाउ मल्टीप्लाई एंड डिवाइड बाय एम, मल्टीप्लाई बाय एम एंड डिवाइड बाय एम, व्हाट आई विल गेट, आई विल गेट एम वी स्क्वायर अपॉन टू एम। नाउ दिस एम वी वी नो दैट फॉर्मूला फॉर मोमेंटम, तो पी स्क्वायर बाय टू एम, दिस इज माई काइनेटिक एनर्जी। तो फिफ्थ फॉर्मूला हमारे पास है काइनेटिक एनर्जी और मोमेंटम के बीच में रिलेशन, दैट इज पी स्क्वायर बाय 2m। और सिक्स्थ हमने अभी किया है पोटेंशियल एनर्जी इज इक्वल टू एम जी एच। सो दीज आर द सिक्स डिफरेंट फॉर्मूलास व्हिच वी हैव डिस्कस्ड टिल नाउ। रेस्ट ऑफ द टॉपिक्स वी आर गोइंग टू डिस्कस इन द नेक्स्ट वीडियो। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग द वीडियो।